वालेकुम। वेलकम करते हैं आज की वीडियो में एक बहुत सारा मसला जो अक्सर जो ऑटोमेटिक मशीन के साथ होता रहा है वो ये है कि जहाँ भी ऑटो मशीन जो होती है वो इंस्टॉल होती है तो वहाँ पे चूहों की आमद-रफ्त भी हो जाती है कहीं किसी जगह पे। तो नीचे से चूहे जो है ना अंदर चले जाते हैं और वॉशिंग मशीन की तमाम वायरिंग को काट देते हैं, जिससे आपका बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, परेशानी भी होती है और आपका पैसा भी ज़ाया होता है। तो इसकी से बचने के लिए इसमें 2 फुट की एक मेटल की जाली होती है जो खिड़कियों और दरवाज़ों में लगी होती है। तो काइंडली वो इसी साइज़ की लें और एक अच्छे मैकेनिक से इसके वॉशर और स्क्रू के साथ इसे नीचे से लगा दें और ये आपके चूहों से ये मुकम्मल तौर पे महफूज हो जाएगी और आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। हायर इंस्पायर लिविंग।